नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम 64 प्रहरी पीपल के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें पीपल के समस्त गुण रहने के साथ ही पीपल के रस में 64 प्रहर तक यानी कि लगभग 500 घंटे तक पीपल की घुटाई होने के कारण गुणों में विशेष वृद्धि हो जाती है। यह औषधि वात एवं कफ जनित विकार, काश, श्वास, अग्निमांद, अग्नि, अम्लपित्त, हिचकी, पांडु, अर्श, शूल आदि विकारों में बहुत उत्तम लाभ करती है। इसके अतिरिक्त प्रसूत ज्वर, शीत ज्वर, कफ ज्वर, जीर्ण ज्वर आदि में केवल इसका अथवा अन्य औषधियों के अनुपात रूप में अधिकतर उपयोग होता है। यह औषध प्रसूता स्त्री के स्तन्य दूध की वृद्धि करता है, हृदय की शिथिलता में मधु के साथ देने से तत्काल ताकत देता है तथा बेहोशी में इसके प्रयोग से शीघ्र लाभ होता है। जीर्ण ज्वर तथा यक्षमा के काशयुक्त जीर्ण ज्वर की अवस्था में बसंत मालती के साथ इसका प्रयोग सर्व प्रसिद्ध एवं शीघ्र फलदायक है। 64 प्रहरी पीपल 2 से 4 रत्ती तक दिन में 2 बार शहद के साथ देने से अत्यंत लाभ करती है। 64 प्रहरी पीपल खास तौर से वैद्यनाथ आयुर्वेद भवन द्वारा बनाई जाती है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।